माशाल्लाह कितना लाजवाब ये तैयार हुआ है और जायकेदार, क्योंकि इसमें अपनी ही चर्बी में तैयार हुआ है। कोई कुकिंग ऑयल नहीं, कोई मसाला नहीं, सिर्फ़ और सिर्फ हम इसमें शामिल किया हमने नमक। ये है ओरिजिनल रेसिपी। लोग इसको ऑयल डालते हैं, मसाले डालते हैं, कुछ ना कुछ मसाला शामिल करते हैं, वो ओरिजिनल नहीं है। पूरी ऑथेंटिक रेसिपी जो है वो इस तरह है, सिर्फ़ और सिर्फ नमक से तैयार किया जाता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। तो जी आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ नमकीन गोश्त की ट्रेडिशनल रेसिपी। सिर्फ़ और सिर्फ उसमें नमक का इस्तेमाल किया जाता है, कोई इसमें ऑयल नहीं जाता, कोई घी नहीं जाता, कोई गरम मसाला, टमाटर, मिर्च कुछ भी नहीं। गोश्त को अच्छे से हमने वॉश कर लिया। ये सारा चला जाएगा पतीले में। गोश्त को मैंने पतीले में शामिल कर लिया है। इसको ये इस तरीके से चर्बी वाली बोटियाँ हैं, ये सारे पीस जो हैं चर्बी के हैं। कोई इसमें घी नहीं जाएगा, कोई तेल नहीं जाएगा, चर्बी वाली बोटियाँ हैं। बाकी कुछ इसमें ये हड्डियाँ हैं और कुछ ऐसे है ये बोनलेस है। इस तरीके से बड़े बड़े पीस डाले जाते हैं और सिर्फ़ इसमें जाता है नमक। और ये इतना मज़ेदार बनता है कि ये पेशावर की ये सौगात है और हमारे पाकिस्तान की ट्रेडिशनल रेसिपी है ये। तो बस इसमें 1 टीस्पून जो गोश्त के मुताबिक जितना आपका गोश्त है उस हिसाब से आपने नमक शामिल करना है। और इसको बिल्कुल ऐसा चूल्हे पे यानी मीडियम फ्लेम पे आपने इसका ढक्कन लगा के रख देना है। गोश्त अपना पानी छोड़ेगा, वो मैं आपको चेक करवाऊँगी। उसके बाद फिर देखेंगे कि हमें और पानी इसमें शामिल करने की ज़रूरत है या नहीं है। बस इसके नीचे मैंने ऐसा मीडियम फ्लेम जो है वो ऑन कर लिया है। ढक्कन लगाते हैं और 8 से 10 मिनट बाद में इंशाल्लाह आपको इसकी लुक चेक करवाती हूँ कितना ये पानी छोड़ा है गोश्त ने। अच्छा 10 मिनट हो चुके हैं। आप देख सकते हैं कि मैंने इसमें कोई पानी शामिल नहीं किया था, सिर्फ़ और सिर्फ नमक शामिल किया था। तो ये जो पानी है ये सारा गोश्त का पानी है। जब तक ये सूख जाए, गोश्त का पानी अच्छे से ड्राई हो जाए, तो फिर हम चेक करेंगे गोश्त हमारा कितने % गल चुका है। अगर पानी डालने की ज़रूरत पड़ी तो हम इसमें डालेंगे, नहीं तो इसी में इंशाल्लाह ये तैयार हो जाएगा, क्योंकि ये बकरे का गोश्त है। तो जी अल्हम्दुलिल्लाह पेशावरी नमकीन गोश्त हमारा तैयार हो गया है माशाल्लाह से। और इसमें 3 गिलास पानी के गर्म करके मैंने इसमें और डाले थे। कभी भी गोश्त के गलते हुए दरमियान में ठंडा पानी इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। गर्म पानी डालने से बहुत जल्दी आपका गोश्त टेंडर हो जाता है। 3 गिलास और पानी गए थे और आप देख सकते हैं कि माशाल्लाह कितना लाजवाब ये तैयार हुआ है और जायकेदार, क्योंकि इसमें अपनी ही चर्बी में तैयार हुआ है। कोई कुकिंग ऑयल नहीं, कोई मसाला नहीं, सिर्फ़ और सिर्फ हम इसमें शामिल किया हमने नमक। ये है ओरिजिनल रेसिपी। लोग इसको ऑयल डालते हैं, मसाले डालते हैं, कुछ ना कुछ मसाला शामिल करते हैं, वो ओरिजिनल नहीं है। पूरी ऑथेंटिक रेसिपी जो है वो इस तरह है, सिर्फ़ और सिर्फ नमक से तैयार किया जाता है। तो अब इसको सर्व करते हैं। बिल्कुल हल्का सा मैंने इसमें ग्रेवी छोड़ी है, वो जो ऑयल है इसका और थोड़ा सा गोश्त के जो बिल्कुल बारीक ज़रे हैं। तो इस तरीके से ये होता है। इसको ऐसे ही खाया जाता है या फिर नान के साथ, चपाती के साथ खाया जाता है। तो अब तो जी अल्हम्दुलिल्लाह पेशावरी नमकीन गोश्त हमारा तैयार हो चुका है। ये बिल्कुल ऑथेंटिक रेसिपी है। इंशाल्लाह आपको ज़रूर पसंद आएगी। कमेंट्स बॉक्स में आपने ज़रूर बताना है कि आपको ये मेरी रेसिपी कैसी लगी। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखना। अल्लाह ताला सबके रिस्क में बरकत दे। मिलते हैं किसी और अच्छी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए फ़ी अमान अल्लाह।